ओम देवी कात्यायनी नमो। तो आज देवी का कात्यायनी स्वरूप है और आज देवी का मंत्र जाप पठन करने से विवाह के योग बनते हैं, रिलेशनशिप अच्छी होती है और आज देवी को शहद यानी कि हनी का भोग प्रसाद चढ़ाया जाता है। खांसी के लिए इसकी बहुत इंपॉर्टेंट हेल्थ टिप आपके साथ शेयर कर रही हूँ। जिन लोगों को क्रोनिक खांसी की कंडीशन है, बार बार गले में म्यूकस जमा होता है, क्लियर करना पड़ता है और एलर्जिक खांसी की कंडीशन बन रही है, वो अगर रात को सोते वक्त 1 चम्मच हनी में पिंच ऑफ टर्मरिक पाउडर मिक्स करके लेते हैं तो उनकी खांसी जरूर कम होती है। इस टिप को आप जरूर ट्राई करिए और अगर इफेक्टिव है तो ज्यादा से ज्यादा शेयर करिए। ईट हेल्दी, स्टे ब्लेस्ड।